देख नहीं सकता फिर भी ऐसे उदास नहीं रहता। अरे दया चाय ला जल्दी, इधर लेट हो रहा है। ये लीजिए आपकी चाय। अरे मेहता साहब क्या करूं, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। जी शाम थारी नगरी में दीवाना आ गया। आज हम आपको एक ऐसे बच्चे से मिलवाने वाले हैं जिसकी आवाज में इतना दम है कि वह बड़े बड़े कलाकारों को भी जो है हैरान करके रख दे। नमस्कार, मैं हूं सुमेश और आप इस समय देख रहे हैं लाइव तस्वीरें बीकानेर के भीनासर से। आज हम मौजूद हैं रामदेव के घर पे। रामदेव गहलोत नाम है इस पूरा नाम जो है इस बच्चे का, और इस बच्चे के अंदर इतनी ज्यादा कला है कि हम शब्दों में बयान नहीं कर सकते। ये बच्चा आज इस समय हमारे साथ में बैठा है और आज हम आपको इसकी पूरी कहानी बताएंगे और बताएंगे कि किस प्रकार से आज जो है ये स्टडी भी कर रहा है और साथ ही में जो है ये आज इतने बड़े मुकाम पे पहुंच चुका है कि आज बड़े बड़े कलाकार भी इनके सामने फेल है, क्योंकि इनकी आवाज इतनी ज्यादा मधुर है कि अगर आप एक बार सुनेंगे तो आप सुनते ही रह जाएंगे। देखिए इस समय हमारे साथ में रामदेव गहलोत जुड़ चुके हैं, जो कि इस समय आप इनको लाइव तस्वीरों में भी देख पा रहे होंगे। आज इनसे जानते हैं कि इन्होंने ये जो आवाज निकालनी है, दूसरे एक्ट्रेस की डबिंग करनी है, ये कहाँ से सीखे और किस प्रकार से जो है ये अपनी आवाज को इतनी मधुर तरीके से सबके सामने प्रस्तुत करते हैं। नमस्कार रामदेव। नमस्कार। तो आप जो है ये किस तरीके से, मतलब आपकी जो वीडियोस है उनमें ये आप डबिंग करते हैं दूसरे आर्टिस्ट की, तो किस प्रकार से आपने सीखा? ये तो मैंने टीवी में देखता था शोज जी, इतने सारे शोज में टीवी में देखता था, तो वो देख के मैं ऐसे सीख गया। अच्छा, देख के सीख गए। तो आपका सबसे फेवरेट टीवी शो कौन सा है? मेरा सबसे फेवरेट टीवी शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा है। अच्छा, तारक मेहता का उल्टा चश्मा, जिसके लिए आप उनकी आवाज ज्यादा निकालते हैं। हाँ। अच्छा, और अभी आप कौन सी क्लास में स्टडी कर रहे हैं? अभी मैं 8th क्लास में। 8th क्लास में स्टडी कर रहे हैं जी। तो आपको है ना किस प्रकार से मतलब पढ़ाया जाता है, और है ना आप जो है आपका फेवरेट सब्जेक्ट कौन सा है साथ में? हमें तो ब्रेल लिपि पढ़ाई जाती है जी। और फेवरेट सब्जेक्ट? फेवरेट सब्जेक्ट तो मेरा हिंदी है। हिंदी है। अच्छा, हिंदी सब्जेक्ट है फेवरेट। तो चलिए आप थोड़ी सी अभी जो है अपनी कला को थोड़ा सा प्रस्तुत करके दिखा दीजिए, दूसरे आर्टिस्ट की डबिंग करके। अरे पतलू खाली पेट मेरे दिमाग की बत्ती नहीं जलती, तुम ही कुछ सोचो। अरे मोटू सोचना क्या है, रेस पर ध्यान दो, जॉन बनेगा डॉन, मुझे रोकेगा कौन। चिंगम, इंस्पेक्टर चिंगम, चिंगम के चंगुल से बचना इम्पॉसिबल, बोले तो इम्पॉसिबल। अरे दया चाय ला जल्दी, इधर लेट हो रहा है। ये लीजिए आपकी चाय। अरे मेहता साहब क्या करूं, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है। हाय गुड मॉर्निंग पिताजी। क्या कर रहे हो तुम? अरे मैंने क्या किया यार भाई, ये ध्यान से चलना चाहिए ना। सॉरी यार भाई, अंदर ध्यान रखूंगा। ओके, बहुत ही सुंदर। तो अब थोड़ा सा ये भी बता दीजिए कि आपको आगे चलकर क्या करना है आपके जीवन में? आपको सिंगर बनना है या फिर आर्टिस्ट डबिंग करनी है, क्या करना है आपको आगे चल के? मैं तो आगे चल के सिंगर ही बनना चाहता हूँ। सिंगर बनना चाहते हैं। और जैसे कि मैंने सुना है आप श्याम बाबा की भजन बहुत ज्यादा गाते हैं, क्योंकि आपको वो पसंद है, तो मतलब आप थोड़ा एक भजन भी गा के सुनाएंगे? जी, सुना दीजिए। जिसकी उंगली पे चलता ये संसार है, वो खाटू वाला श्याम धनी मेरा यार है। जिसकी उंगली पे चलता ये संसार है, वो खाटू वाला श्याम धनी मेरा यार है। खाटू में लगा कर बैठा जो दरबार है, मेरा यार है, वो मेरा यार है। जिसकी उंगली पे चलता ये संसार है, वो खाटू वाला श्याम धनी मेरा यार है। बहुत ही सुंदर। तो अभी थोड़ा सा ये बता दीजिए कि आपके घर में जो है आपको सबसे ज्यादा कौन पसंद है? मुझे घर में सबसे ज्यादा तो जो है चाचा जी बहुत पसंद। अच्छा, चाचा जी बहुत पसंद है, आपका हर जगह साथ देते हैं? हाँ जी, बिल्कुल हर जगह साथ देते हैं। तो जैसे कि आज एक कमी के बावजूद जो है आप अपनी कला को इतना उभर कर निखार रहे हैं, तो आप ऐसे दर्शक
जो कि आपकी तरह हो या फिर किसी और तरीके से जो आज टूट चुके हैं, उनको आप किस प्रकार से हिम्मत देने के लिए कुछ बोलना चाहेंगे थोड़ा सा? मैं उनसे सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि आप ये मत सोचो कि आप टूट चुके हो, आप ये मत सोचो, आप ये सोचो कि आप कुछ कर सकते हो। अभी हमारे साथ में इस प्यारे से मनमोहक बच्चे के चाचा जी जुड़ चुके हैं। नमस्कार, नमस्कार। थोड़ा सा अपना नाम और परिचय दे दीजिए। मेरा नाम जयचंद गहलोत है जी। और मैं यहाँ भिनासर बीकानेर में रहता हूँ। तो आपको जो है इस बच्चे की इस कला को आपने किस तरीके से देखा और आपको क्या ऐसे विचार है कि आप इसको आगे बढ़ा सकते हैं? इसकी कला को सबसे पहले मेरे पिताजी ने परखा। जी। अभी वो इस दुनिया में नहीं है, 4 साल हो गए। शुरू में उन्होंने देखा इसको, मतलब ये जिसकी गतिविधि है इसकी, तो उन्होंने देखा कि ये बनेगा, तो वो इसको सपोर्ट कर रहे थे। कभी जैसे उसको तबला ला के दिया, तो धीरे धीरे करते उसको हारमोनियम दिलाया। ऐसे करते करते फिर मेरे बड़े भाई साहब है जो इसको अपने सत्संग वगैरह होते हैं, तो इसको कंटिन्यू हर सत्संग में ले जाना करना, तो वहां से फिर ये निखरने लग गया। फिर उसके बाद हमें पता चला धीरे धीरे फिर जागरणों में, अब बाबा श्याम के कीर्तन में भी ये खूब जा रहा है। तो जहां भी जाता है, अभी जैसे रामदेव बाबा कम से कम इस भादों में पूरे में ये बुक ही चला था, तो सब जगह लाना ले जाना। ऐसे धीरे धीरे करते करते मिमिक्री का इसका अभी ये 4-5 महीने में या 6 महीने में इसका मिमिक्री का हमारे सामने है। म्यूजिक का तो शुरू से पता था, सिंगर का, ये सिंगिंग करता है, पर ये इसकी जो कला है वो हमें भी अभी पता चली है, बोलने लग गया जब पता चला। जी जी जी। और कुछ ऐसी इनकी अनोखी बात जो हर किसी को पता ना हो? अनोखी वैसे तो अब सब लोग इससे जुड़ चुके हैं, सारे को सब पता है, बाकी विशेष ऐसा कुछ नहीं। बाकी मनमोहक है ये, जो भी जहां भी जाता है अपनी बातों से, अपने भजनों से, मतलब सबको यानी देख नहीं सकता, फिर भी ऐसे उदास नहीं रहता है। कुछ करने का जुनून है जी। तो वो जुनून बरकरार है, इसीलिए इसका सपोर्ट में लगे हुए हैं। बाकी सब जने सपोर्ट, जैसे आप और भी जैसे कोई आते, इसका सपोर्ट सभी कर रहे हैं। जी जी जी। जब सुथा सोने लगी दुनिया भूला शाम, थे ही रह गया याद बस भूला सारा काम। हे जी शाम थारी नगरी में दीवाना आ गया, हे जी शाम थारी नगरी में दीवाना आ गया। हे जी श्याम जी हो जी बाबा श्याम, हे जी श्याम जी हो जी बाबा श्याम। बारह महीना डीकता इब मिलो यो जो, 12 महीना डीकता इब मिलो यो जो, थारा दर्शन हो गया घण मिलो संजो। जी श्याम तारी नगरी में दीवाना आ गया। हमारे साथ में रामदेव की जो है चाची जी जुड़ चुके हैं। नमस्कार। आपका शुभ नाम? मनीषा। मनीषा। तो आपको जो है रामदेव की मतलब स्टार्टिंग पे ये जो चीजें करता था, ये पसंद आती थी या किस प्रकार से आप अपने दिमाग में लेती थी ये चीज? नहीं, अच्छी करता था शुरू से ही, ऐसा सबको शुरू? हंसाना। कोई भी मतलब आता था तो उससे पहले ही पहचान लेता था कि हाँ वो आगे है आवाज से। और आप जो है इनको किस प्रकार से सपोर्ट करते हैं आगे बढ़ने के लिए? बस ये पढ़ाई में आ गया है और भजन सुन कहता है चला देते हैं तो सीखता रहता है उससे। अच्छा, सुन के ये भजन सीख जाते हैं। हाँ। बहुत बढ़िया। तो देखिए, जैसे कि इन्होंने बताया कि ये जो है सुनकर भजनों को रियलाइजिंग करते हैं, उसी प्रकार से ये जो सीखते हैं। देखिए, ये इनके दादी जी है, ये इनके छोटे छोटे भाई बहन है, बहुत ही सुंदर इनका परिवार है। और हमारी भी यही कामना रहेगी कि ये हमेशा इसी प्रकार से जो है आगे बढ़ते रहे, हमेशा जो है आगे इनको जो है लोग इसी प्रकार से पसंद करते रहे। मैं सुमिता बिश्नोई, कैमरामैन सुमित बिश्नोई के साथ में बीकानेर से। धन्यवाद।